अब सस्ती और अच्छी शॉपिंग करनी है तो थोड़ा बहुत तो रिस्क लेना ही पड़ता है। सो आज मैंने फिर से रिस्क ले लिया है और मीशो से ऑर्डर कर दिया है अपना ये पार्सल और ये पार्सल आ भी चुका है टाइम से पहले। सो फटाफट से इसका अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। अभी तक तो सब सही जा रहा था। अब चेक करते हैं कि इसकी क्वालिटी कैसी है। अब पहनने के बाद तो ये काफ़ी सुंदर लग रहा है। आया भी बिल्कुल करेक्ट है और यहाँ पे इन्होंने नेक पे ये हल्का-सा अलग से कपड़ा दिया है कि किसी को अगर डीप गला पसंद ना हो तो वो थोड़ा-सा उसे एडजस्ट कर सकते हैं। और 500 रुपीज़ में तो इससे बेस्ट तो आपको कुछ नहीं मिलेगा और फैब्रिक भी ओके-ओके है। सो आपको कैसा लगा? जस्ट डू इन कमेंट।